अस्सलाम वालेकुम। आज मैं उसली बना रही हूँ, मसाला उसली। उसली बना रही हूँ। बलर के फलियाँ धोकर वॉश करके रखी हूँ। दाने 2 आनियन लेके हूँ, चिली लेके हूँ, करिया पत्ता लेके हूँ, इसमें ज़ीरा रायाँ लेके हूँ। ये ज़ीरा मेथी रायाँ सूखी मिर्च का पाउडर है, ये ज़ीरा मेथी का पाउडर। और ये कोकोनट का ये है, कोकोनट घिस के रखी हूँ। ये उसली बना रही हूँ। अब इसकी रेसिपी, ऑयल डाल रही हूँ। अपने टेस्ट के हिसाब से ऑयल डालें, ज़्यादा भी खाती कम भी खाती। आया मिक्स करके डाल रही हूँ। ऑयल हीट हो चुका है, मैं फ्राई में ज़ीरा ऐड कर रही हूँ। इसमें करी पत्ता ऐड कर रही हूँ। इसमें ग्रीन चिल्ली ऐड कर रही हूँ। इसे मसाला उसली बोलती हूँ। सिंपल तरीके से भी बनाती। ये मैं मसाला उसली बना रही हूँ। इसमें ऑनियन ऐड कर रही हूँ। अब ये ब्राउन कलर आने तक थोड़ा हलाएंगे। ब्राउन कलर आने पर इसमें टर्मरिक पाउडर ऐड कर रही हूँ, पाव स्पून। और इसमें डबल बीन्स के दाने ऐड कर रही हूँ। डबल बीन्स के दाने ऐड कर रही हूँ। डबल बीन्स यानी कि अवरेकाल, बलर के दाने बोलती हूँ। अब इसमें मैं खोपरा ऐड कर रही हूँ, कोकोनट। अब इसमें ज़ीरा मेथी इसका पाउडर ऐड कर रही हूँ। अब इसमें वाटर ऐड करेंगे। अब इसमें सॉल्ट ऐड कर रही हूँ। अपने टेस्ट के अनुसार सॉल्ट ऐड करें। मिक्स करके अब इसमें हमें पानी की कितनी ज़रूरत है, वाटर उतना डालें। इसे मसाला उसली बोलते हैं। इसे डालकर अब इसे 2 विशल तक पकाएंगे। 2 विशल के बाद बताएंगे। 3 विशल को ही, यह दाने मोटे रहे तो 5 विशल होना पड़ता है। ये मैं 3 विशल को काढ़ी हूँ। अब इसकी दौसे के साथ मैं से कर रही हूँ, डिश आउट कर रही हूँ। मसाला उसली बोलते हैं इसे। ये रेसिपी ट्राई करके देखिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। अल्लाह हाफिज़।